वेलकम टू आरपीआर एजुकेशन। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे कार्यपालक सहायक रोहतास जिले के लिए अभी जो टाइपिंग टेस्ट के लिए शेड्यूल्स निकाला गया है, जो पीडीएफ निकाली है, उस पीडीएफ में क्या जानकारी है, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको दिया जाएगा। दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जानकारी है जो आप लोग को जानना जरूरी है। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको पूरी बातें बताते हैं क्या है। तो दोस्तों शॉर्टकट में बता देते हैं आपको। सबसे पहले 1 नंबर पर बताया जा रहा है कि जो रोहतास जिले के लिए ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट डेट हुई थी 6/8/2018 से लेके 27/8/2018 तक निकले थे। ठीक है, तो इसके बीच में जिन लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किए थे उनका ही यहाँ पे फॉर्म एक्सेप्ट किया गया है और बाकी लोग का जो एक्सेप्ट नहीं किया गया है। तो आप लोग डेट मिला लीजिएगा। तो दूसरे नंबर पे उन्होंने बताया रखा है कि आप लोग का जो टाइपिंग टेस्ट दिनांक 24/10/2018 से शुरू होगा और इसमें जो दोस्तों तिथिवार में लिया जाएगा, यानी कि 24 को एग्जाम होगा, 25 को भी होगा, 26 को भी, 27, 28, 29 तक आपका एग्जाम होंगे। ठीक है, इन्होंने ये बताया रखा है। और दोस्तों तीसरे नंबर पे हम लोग देख लेंगे टाइपिंग टेस्ट हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों में होगा और इसके लिए दोस्तों अधिकतम सीमा समय 5-5 मिनट को आपको दिया जाएगा। 5-5 मिनट में आपको जितना आप टाइप कर सकते हैं, अगर आप 5 मिनट में हिंदी में दिया जाएगा और 5 मिनट आपको इंग्लिश में दिया जाएगा। आप लोग जितना टाइप कर सकते हैं और फिर जितना नंबर लाएंगे उसको ही यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। अब यहाँ दोस्तों बात किया जाए चौथे नंबर के, क्या बता रहा है, अभ्यर्थियों परीक्षा केंद्र निर्धारित 1 घंटा पहले आपको चले जाना है वहाँ पे परीक्षा केंद्र में। और दोस्तों आपके जो टाइपिंग टेस्ट आप लोग देंगे उसका रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई आपको करवाना है। क्या वेरीफाई करवाना है मैं आप लोग आगे बताता हूँ। यहाँ पे 5वां नंबर पे बताया जा रहा है दोस्तों आप लोग का जो एप्लीकेशन फॉर्म जो आप लोगों ने लास्ट सबमिट फॉर्म को किए थे, तो उस टाइम आपके पास एक पीडीएफ आई थी, उस पीडीएफ को ही आपको जो है प्रिंट आउट करना है। ठीक है, वही पीडीएफ आपका जो है एडमिट कार्ड माना जाएगा। अब मैं आपको बता दूँ उस पीडीएफ के साथ आपको क्या क्या ले जाना है जहाँ पे आप लोग एग्ज़ाम देंगे रोहतास जिले के। तो उसमें आपको मैट्रिक का प्रमाण पत्र लेना है और आपका आवासीय जो प्रमाण पत्र और आपका जाति का प्रमाण पत्र लेना है, एवं जो है जितनी भी अभी बताया दोस्तों उसका जो फोटोकॉपी आपको 2-2 फोटोकॉपी लेके वहाँ पे जाना है। और दोस्तों इन्होंने बता रहा है कि यहाँ पे आपकी जो है पहचान पत्र या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो या फिर आपका मतदान पहचान पत्र हो या फिर आधार कार्ड हो, जिसका फोटोकॉपी आपको साथ में ले जाना है। और दोस्तों 6 नंबर पे बताया जा रहा है कि आप लोग को जो है पहले ही चले जाना है सेंटर पे, नहीं तो आपका जो है एग्ज़ाम देने नहीं दिया जाएगा। तो फिर 7वां नंबर पे बता रहा है कि कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट नहीं ले जाए। उसके बाद 8वां नंबर पे उन्होंने बताया कि टाइपिंग टेस्ट के उपरांत अभ्यर्थियों को अपने टाइप शीट में स्वलिखित घोषित अंकित हस्ताक्षर करने की अनिवार्य है, अथवा भविष्य में संबंधी उनका जो कोई दावा मान्य नहीं होगा। दोस्तों 8 नंबर जो पॉइंट है वो आप लोग सेंटर में आप लोग को पूरा अच्छी तरह से पता चल जाएगा। और 9 नंबर पे उन्होंने बता के रखे दोस्तों, आप जब एग्जाम सेंटर पे एग्जाम हॉल पे घुस जाएंगे उसके बाद आपको बाहर निकलने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसलिए आपका जो भी कार्य हो इधर उधर का, तो आप लोग जल्दी से वो पूरा करके उसके बाद ही फ्रेश होकर अंदर जाएंगे। और 10 नंबर पर बताया जा रहा है कि जितने भी अपडेट निकलेंगे जब आप लोग एग्ज़ाम दे देंगे उसके बाद जो भी अपडेट आएगी रिजल्ट वगैरह की, वो जिला वेबसाइट की जो इस रोहतास की वेबसाइट है उसमें वो पब्लिश कर देंगे, अपडेट कर देंगे। और 11 नंबर पर उन्होंने बताया रखा है दोस्तों, आप लोग की अगर कोई प्रॉब्लम हो या परेशानी हो, आप लोग का नाम नहीं आया, तो फिर आप लोग वहाँ पे किसी प्रकार की समस्या हो तो आप लोग इस तीनों नंबर पर कॉल करके पता कर पाएंगे। अब हम लोग बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट एग्जाम टेबल की, जो यहाँ पे दी हुई है आप लोग देख पाएंगे 24/10/2018 से स्टार्ट जो होने वाले टाइपिंग टेस्ट, जो किस किस के यहाँ पे देख पाएंगे। एप्लीकेशन आईडी आप लोग यहाँ पे मिला लीजिएगा और यहाँ पे टाइम आपका मिला लीजिएगा। ठीक है, तो फिर 25 का भी ये आप लोग भी यहाँ पे जिनका एप्लीकेशन आईडी है वो लोग मिला लीजिएगा। इस तरह नीचे आप लोग जो 29 तक यहाँ पे देख पाएंगे। और नीचे भी दी हुई है दोस्तों, आप लोग को बता दूँ 31 तक भी आपका जो यहाँ पे एग्जाम ले जाएंगे। चलिए हम लोग नोट पे देख लेते हैं क्या बताया जा रहा है। दोस्तों नोट पे बताया जा रहा है कि आप लोग की जो जितने भी दस्तावेज है वो वहाँ पे सत्यापन करना होगा और आपको 1 घंटे पहले आना होगा जो सेंटर में। ठीक है, दूसरे नंबर पॉइंट पे देखेंगे दोस्तों, दूसरे नंबर पॉइंट पे बताया जा रहा है कि अगर अभ्यर्थी द्वारा टाइपिंग टेस्ट में अपने निर्धारित तिथि से एवं समय पर दे नहीं पाते हैं तो वो अपना जो है तथ्यात्मक साक्ष्य सबूत के साथ दिनांक 31/10/2018 को होने वाले टाइपिंग टेस्ट में उपस्थित हो सकते हैं। अगर आपकी जो है कोई टेक्निकल इशू हो तो ही जाके आप लोग इस एग्ज़ाम में जो लास्ट एग्ज़ाम होने वाले 31 को, तो फिर उसमें आप लोग शामिल हो पाएंगे। यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग तथ्यात्मक साक्ष्य, यानी आपको पूरा जो है मान के चलिए चैलेंज जिसको कहते हैं, चैलेंज जब आप लोग करते हैं तो फिर आप लोग का जो पूरा सबूत रहता है, जी हाँ मेरे इस कारण से हमने ये परीक्षा हम लोग दे नहीं पाए, तो फिर कुछ टेक्निकल वैसी प्रॉब्लम होनी चाहिए। बस इन्होंने इस पीडीएफ में इतनी बात बताई रखी है। अब मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, आप लोग अपना आईडी यहाँ पे देख लीजिएगा। और लास्ट में इतना ही कहना चाहूँगा, आप लोग को जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो आप लोग लाइक कीजिएगा, लाइक करके हमें बताइए कि हाँ हमें अच्छी लगी। बस इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं दोस्तों कार्यपालक सहायक की और एक वीडियो में। तो फिर दोस्तों तब तक के लिए बाय।